जो लोग समझते हैं कि क्रिप्टो करेंसी या ट्रेडिंग मार्केट जितनी भी है ये एक स्कैम है, ये एक जुआ है, तो उनके लिए बेहतरीन अभी थप्पड़ है उनके मुंह पे। क्योंकि कोई भी जुए वाली या इस तरह की बैटिंग वाली ऐप या फिर इस तरह की कोई मार्केट होती है ना, वो साल के लास्ट में हमेशा हर इंसान को प्रॉफिट देती है। ठीक है, ताकि जो नया ईयर आए, नेक्स्ट ईयर आए, जैसे 2025 है, नेक्स्ट ईयर, उसमें वो मज़ीद लोगों को ट्रैप कर सकें। मगर अगर आप क्रिप्टो मार्केट की अभी की जो सूरत हाल है वो देखें, तो अभी क्रिप्टो मार्केट बहुत ज़्यादा डाउन जा रही है, क्योंकि हर चीज़ की क्लोजिंग है। हर मार्केट की क्लोजिंग है, जैसे बड़ी बड़ी कंपनियों की क्लोजिंग होती है, वैसे ही हर चीज़ की क्लोजिंग है। तो इसका मतलब है कि क्रिप्टो करेंसी कोई फेक नहीं है, कोई स्कैम नहीं है, इस तरह का कोई सीन नहीं है। अगर आप भी इस चीज़ में इंटरेस्टेड हो तो अभी भी आपके पास बहुत अच्छा मौका है इसमें आने का।